praise the Lord, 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 praise the Lord. God is good, His mercy is endured forever, therefore let's praise God. Parmeshwar Pala Usdi Daya Sada Di Hai, Isliye Tareef Karange. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Gracious God undertook our past 2 days convention and blessed it, therefore let's praise God. Kirpalu Parmeshwar ne sade pichle 2 din de sammelan da bojh utha ke barkat ditti, is layi tareef karange. Hamare Kirpalu Parmeshwar ne pichle guzre 2 din ka sammelan ka bojh uthaya, aashish karke diya, is layi Parmeshwar ka dhanyawad karenge. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Today also morning to evening God undertook all the meetings and blessed is, therefore let's praise God. Aaj sveer to leke bhi Parmeshwar ne sariyan meetingan da bojh utha ke barkat ditti, is layi tareef karange. Subah se lekar sham tak ki har ek meeting ka Parmeshwar ne bojh uthaya, aashish karke diya, is layi Parmeshwar ka dhanyawad karenge. Praise the Lord, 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 praise the Lord. According to his promise, Father, Son, and Holy Ghost came down in our midst, therefore let's praise God. अनुसार पिता पुत्र पवित्र आत्मा परमेश्वर साडे दरमियान हन, इसलिए तारीफ करांगे। अपने वर्तिक्या के अनुसार पिता पुत्र पवित्र आत्मा हमारे बीच में, इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, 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 Shirendra, Shirendra. This evening also, handovering our meeting in the precious hand of the Lord, and Lord must undertake from the beginning to end, and God must bless it and anoint every item in this meeting. Therefore, let's pray. आज दी मीटिंग भी शुरू तो लैके अंत तक असि परमेश्वर के कीमती हत्थां विच सौंपदियां, परमेश्वर शुरू तो लैके अंत तक इसका बोझ उठाना चाहिए, परमेश्वर इस मीटिंग के हरेक भाग नूं मसा करना चाहिए, बरकत देना चाहिए, इसलिए आओ सारे प्रार्थना करांगे। शाम की मीटिंग को भी परमेश्वर के कीमती बहुमूल्य हाथों में सौंपेंगे, परमेश्वर इस मीटिंग का बोझ उठाना चाहिए और इसको आशीष करना चाहिए, हरेक भाग को अपने अभिषेक करके देने के लिए मिलकर प्रार्थना करेंगे। प्यारे खुदावंदा, लॉर्ड अंडरटेक दिस मीटिंग, इवनिंग मीटिंग, ओ गॉड, वी आर हैंडओवरिंग दिस मीटिंग टू द प्रेशियस हैंड ऑफ लॉर्ड। You are a faithful God, Lord. Anoint every item, O God. Lord, undertake from the beginning to end, Lord. Lord, pour out thine anointing, Lord. Through the power of God, you must undertake this meeting and bless it, O God. We ask in the name of Jesus. Amen. Let's praise God. आओ सर उसी तारीफ करेंगे. तारीफ करेंगे. Praise the Lord, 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 praise the Lord. This evening also God must bring a multitude of the people from this land, therefore let's praise God. आज शाम दे समय परमेश्वर इस इलाके दे विचों बहुत सारे लोगों नु लेके आना चाहिए, इसलिए तारीफ करेंगे। शाम के समय भी परमेश्वर इस देश में से बहुत सारे लोगों को लेकर आने के लिए मिलकर तारीफ करेंगे। Praise the Lord, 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 praise the Lord. God will give the grace to singers while singing, the Spirit of God must work in the hearts of the people through the songs. God must revive in our midst. God must raise a living testimony. Therefore, let's pray. परमेश्वर गीत गाने वालों नूं कृपा देना चाहिए, परमेश्वर उन्हां नूं आत्मा दे विच गाण दे लई सहायता करना चाहिए, जब वो गीत गाणगे तां वो लोकां दे दिलां दे विच काम करना चाहिए, परमेश्वर बहुत वड्डी बेदारी भेजना चाहिए, परमेश्वर साडे दरमियान जिंदा गवाह नूं खड़ा करना चाहिए, इसलिए आओ सारे प्रार्थना। परमेश्वर हमारे गीत की सेवा को बोझ उठाना चाहिए, गीत गाने के लिए प्रभु अनुग्रह देना चाहिए, सब लोग आत्मा में गीत गाना चाहिए, बहुत बड़ी जागृति हमारे बीच में भेजना चाहिए और परमेश्वर हमारे बीच में जो है जीवित गवाहियों को, साक्षियों को खड़ा करने के लिए मिलकर प्रार्थना करेंगे। लॉर्ड
रंदरा शरंदरा शरंदरा कचरा चरा नमा नकत रंदरा उर्म नमा नकशिया लबा दिली नमा नकत रंदरा शरंदरा यू द ग्रेस्ट सिंगर्स ऑफ गॉड वाइल द सिंगिंग द स्पीट ऑफ गॉड मस्ट वर्क इन द हार्ट्स ऑफ द पीपल ऑफ गॉड लॉर्ड टू द सॉन्ग्स लॉर्ड यू मस्ट ब्रिंग द रिवाइवल इन अवर मिडस्ट ऑफ गॉड रंदरा शरंदरा शरंदरा मा नकत रा चरा नकत रंदरा शरंदरा Lord, give the grace to Lord testimony. Lord, whosoever giving the testimony, you must Lord give the grace after the grace. The testimony must work in the hearts of the people, O God. Yeshu ke naam se mangte. Amen. Tarif karenge. Tarif karenge. Praise the Lord. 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 God must pour out His mighty anointing this evening in our midst. आज शाम के समय परमेश्वर साढ़े दरमियान आत्मा का बहुत बड़ा मसा भेजना चाहिए। आज शाम के समय परमेश्वर आत्मा का बहुत बड़ा अभिषेक हमारे बीच में उंडेलना चाहिए। Today is Saturday and the last night of this meeting. God must pour out His anointing and revive the church in our midst and work the gifts of the talents, gifts of the Holy Spirit, therefore let's pray. आज शाम दी मीटिंग साढ़े सम्मेलन की आखिरी मीटिंग है ते परमेश्वर शाम दी मीटिंग दे विच आत्मा दा बहुत वड्डा मसा भेजना चाहिए बहुत वड्डी बेदारी भेजना चाहिए परमेश्वर दे पवित्र आत्मा दे तोड़े ते वरदान काम करने चाहिए ने इसलिए आओ सारे प्रार्थना करा आज शाम की मीटिंग हमारे इस सम्मेलन के रात की आखिरी मीटिंग होगा परमेश्वर बहुत बड़े पवित्र आत्मा का अभिषेक हमारे बीच में उंडेलना चाहिए पवित्र आत्मा के वरदान हमारे बीच में काम करने के लिए जागृति भेजने के लिए मिलकर प्रार्थना करेंगे ऑल मस्ट प्रे इन द स्पिरिट सारे आत्मा में प्रार्थना करो सब लोग आत्मा में प्रार्थना करें गॉड मस्ट पोर आउट हिज माइटी अनॉइंटिंग परमेश्वर अपना बहुत बड़ा मसा बहाना चाहिए परमेश्वर अपना बहुत बड़ा एक अभिषेक हमारे बीच में उंडेलना चाहिए रंदरा शरंदरा कचरा नमान कचरंदरा शंदरा कचरंदरा शरंदरा माय गॉड अकॉर्डिंग टू थाई प्रॉमिस ऑफ गॉड पोर आउट द अनॉइंटिंग ऑफ द होली स्पिरिट ऑफ गॉड In the last days, Lord, pour out thy mighty anointing, O God. Lord, pour out thy Pentecostal anointing, O God. Revive the church, O God. Lord, operate the gifts of the Holy Spirit, O God. Lord, Rabakashya Labadirina Manakatira, Tira, Tira, Namanakatirandana. Amen. Hallelujah. Ishu ke naam se mangte. Amen. Tarif karenge. Praise the Lord, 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 praise the Lord. God must give the double portion anointing to His servant and proclaim the gospel, proclaim the truth and doctrine. God must strengthen him through him. God must speak with each and everyone according the hearts of the people, according the needs of the people. Therefore, let's pray. परमेश्वर आज शाम दे समय अपने दास नु दुगना मसा देना चाहिए परमेश्वर ओदे द्वारा खुशखबरी दा ऐलान करना चाहिए सच्चाई दा ऐलान करना चाहिए परमेश्वर दी सलाह दा ऐलान करना चाहिए उन्होंने द्वारा परमेश्वर लोगों की जरूरत के अनुसार उन्होंने दिलों के नाल गल करना चाहिए बेदार करना चाहिए इसलिए प्रार्थना करांगे आज शाम के समय परमेश्वर अपने दास को दुगना अभिषेक देना चाहिए उनके द्वारा खुशखबरी का सुसमाचार का उपदेश का प्रचार करना चाहिए उनको और सबके हृदय के अनुसार परमेश्वर बात करने के लिए सलाह को प्रकट करने के लिए अपना अनुग्रह देने के लिए मिलकर प्रार्थना करेंगे Open your mouth and pray. अपना मुंह खोल के प्रार्थना करेंगे सब लोग अपना मुंह खोल के प्रार्थना करें जिरा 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 माय गॉड डबल पोर्शन ऑफ अनॉइंटिंग ओ गॉड डबल पोर्शन ऑफ अनॉइंटिंग ओ गॉड Lord, strengthen thy servant, O God. Lord, send thy truth and revelation from Zion and Jerusalem, O God. Lord, put thy word in his mouth, O God. According the hearts of thy people, according the needs of thy people, O God. Strengthen thy servant, O God. Give thy revelation, O God. Amen. Rakha, chirandara, shirandara, shirandara.
establish the doctrine of the apostle ga rabakashya laba didi nama nakatrandara wow word must work in the hearts of thy people oh rabakashya laba didi nama nakatrandara amen hallelujah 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 यीशु के नाम से मांगते आमीन तारीफ करेंगे प्रेज द लॉर्ड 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 गॉड मस्ट हील ऑल द सिक पीपल हु केम ओवर हियर बाय फेथ जिन्ने भी थे बीमार लोग कौन के परमेश्वर उन्हें विश्वास नाल उन्होंने चंगा करना चाहिए जितने लोग विश्वास रखते हुए यहां पर बीमार लोग आते हैं परमेश्वर उन्हें चंगा करना चाहिए गॉड मस्ट हील कंप्लीटली बाय वर्ड बाय सिंगिंग By prayer, God must deliver them wonderfully. Therefore, let's pray. Parmeshwar vachan de dwara, geet gaan de dwara, sandesh de dwara, unhan adbhut tarike de naal changai dena chahiye. Isliye aao sare prarthna karange. Parmeshwar apne vachan ke dwara, geeton ke dwara, Parmeshwar apne vachan ke dwara, un sabko sampurna changai dene ke liye milke prarthna karenge. Lord, heal thy people, O God. Have mercy. Have compassion upon thy children, O God. Have compassion upon thy children, O God. Have mercy upon thy people, O God. Lord, heal the sick people. Lord, who crying before thee, who asking in thy presence. Lord, touch them and heal them. Send thy word and heal thy people, O God. Wonderfully you must heal. While the servants of God praying also, you must heal the sick people. Do the miracles in their life. यीशु के नाम से मांगते आमीन तारीफ करेंगे प्रेज़ द लॉर्ड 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 लास्ट प्रेयर कैच ईच वन एंड हैंड प्रे सारे एक दूसरे का हाथ पकड़ के प्रार्थना करेंगे गॉड मस्ट बाइंड द डीमंस पावर्स व्हिच इज वर्किंग अगेंस्ट दिस मीटिंग इस मीटिंग के विरुद्ध काम करने वाली सारिया दुष्ट आत्माओं को परमेश्वर नाश करना चाहिए इस मीटिंग के विरुद्ध में काम करने वाली सारी दुष्ट आत्माओं को परमेश्वर नाश करना चाहिए गॉड मस्ट बाइंड ऑल द डीमंस ऑल द विकेड स्पिरिट्स ऑल द डार्कनेस स्पिरिट्स एंड विचक्राफ्ट स्पिरिट्स गॉड मस्ट बाइंड इट एंड बर्न इट And the power of the Holy Spirit work mightily in our midst. Therefore, let's pray. Parmeshwar sariya buriya shaktiyanu dusht shaktiyanu jinya mi dusht atmama iste jadu tune diyan shaktiyan iste virodh kam kar diyan. Parmeshwar na sariya shaktiyanu nash karke unanu pasam karna chahiye isliye aao sare prarthna karange. इस मीटिंग के विरुद्ध में काम करने वाले सारे अंधकार की शक्तियों को दुष्ट शक्तियों को जादू टोने की शक्तियों को परमेश्वर नाश करके भस्म करना चाहिए सारे मिलकर प्रार्थना करेंगे Whatever you bind upon this side, you will bound in heavenly place. जो कुछ तुसी धरती ते बनोगे वो स्वर्ग विच बनया जाएगा परमेश्वर In the name of Jesus, bind it. ए प्रभु यीशु मसीह के नाम में चना नु बांधे हो प्रभु यीशु मसीह के नाम में से बांधे My God, bind all the demons, bind all the evil powers, bind all the darkness powers, bind all the witchcraft powers, O God. Whatever working against this meeting, you must bind it and burn it, O God. You must bind it and burn it, O God. We bind in the name of Jesus of Nazareth. God answered all of prayers, therefore let's praise God. परमेश्वर ने साड़ियां सारियां प्रार्थना वादा उत्तर देता है इसलिए तारीफ करेंगे. परमेश्वर ने हमारी सारी प्रार्थना को उत्तर दिया इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे. Praise the Lord, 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 praise God must give the grace to our leader who are leading this convention to our chief pastor therefore let's praise god parmeshwar sade aguan nu sade chief pastor nu jo is sammelan nu chala rahe han unhan nu mahaan kripa den ja rahe hai isliye tareef karange parmeshwar hamare agwe logon ko jo is sammelan ko chala rahe hamare chief pastor ko aur bhi anugrah dene ja rahe hai isliye tareef karenge praise the lord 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 प्यारे खुदावंद आसमान बाप शिखर से तारीफ करते प्रभु जी आज तीसरा दिन महिमा का साथ हमारा बीच में आया इसरा लाखों लाख धन्यवाद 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 प्रभु ये मीटिंग आपके हाथ में सौंप दिया
और हमारा मीटिंग बोझ उठा लिया, इसलिए धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। ये मीटिंग आशीष कर लेना, उनका जला लेना, महिमा कर लेना प्रभु। आयस और एक लोगों को आशीष करना, अनेक लोगों को छुटकारा चंगाई दे के भेजना प्रभु, हरेक लोगों का समस्या से हल करके भेजना प्रभु। और परमेश्वर आपके दास को दुगुना अभिषेक दे के बलवंत करना, वचन के द्वारा लोगों से मुलाकात करना, गीत का सेवा के द्वारा बड़े बेदारी लेके आना प्रभु जी। और आज शाम में प्रभु आपका महिमा, जलाली महिमा, आपका लोग देख के आपका महिमा करने के लिए एक महा जलाली महिमा उतर के आया, इसलिए धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। सब कुछ आपके हाथ में सौंप देते, ईशु जलाली मसीह के नाम से मांगते। हालेलुया। Let us begin this time of worship this evening by singing Punjabi hymn number 4. आओ असी आज शाम दी आराधना पंजाबी गीत नंबर 4 गांदे हुए आरंभ करांगे। आओ हम लोग आज शाम के आराधना को पंजाबी गीत नंबर 4 गाते हुए शुरू करेंगे। पहला जगत
Let us continue this time of worship by singing Hindi hymn number 4. आओ सी अपने आराधना दे समय नु हिंदी गीत नंबर 4 गांदे हुए जारी रखांगे। आओ हम इस आराधना को हिंदी गीत नंबर 4 गाते हुए जारी रखेंगे।
Let us end this time of worship by singing Punjabi hymn number 5. आओ से पंजाबी गीत नंबर 5 गा के अपनी आराधना दे समय को समाप्त करेंगे। आओ हम लोग पंजाबी गीत नंबर 5 गाते हुए अपनी आराधना का समय को खत्म करेंगे। जिन्नी पुत्री किलोता तेतुवा दिता उरी की कंचन तेनु ना बुद्धी रूबंदिया जिन्नी पुत्री किलोता तेतुवा दिता उरी की कंचन तेनु ना बुद्धी रूबंदिया जिन्नी डूबी जाती काये नतुता दिता जिन्नी डूबी जाती काये Dino kyo na bichau ben.
ਜੇਕਰ ਮੇਰਾ ਸੈਨਾ ਦੇ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕੋਈ ਤਾਂ ਕੌਣ ਉਸ ਨੂੰ ਟਾਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸੈਨਾਓ ਕਾ ਯਹੋਵਾ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਉਦੇਸ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸੇ ਕੌਣ ਟਾਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਵਧਾਵਾਂਗਾ ਤਾਂ ਕੌਣ ਉਸ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹਟਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਬੜਾਉਂਗਾ ਤਾਂ ਕੌਣ ਉਸੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟਾ ਸਕਦਾ ਹੈ Remember, your wrestle is not against flesh and blood. But yaad rakho, tuhanda bartan jo hai, lohu te maas da nahi hai. But aap ye baat yaad rakhiye, aapka lohu aur maas se nahi hai. But against principalities and powers, rulers of darkness and wickedness in high places. पर जो दुष्ट आत्मा वा अंधकार दिया आत्मा आता महाराजे जो स्वर्गीय थामा दे विच उच्चे दे विच काम कर दिया आपका युद्ध जो है वो अंधकार की शक्तियां और ऊपर की जो शक्तियां उनसे जो उनसे है पर आपके अंदर जो अभिषेक है वो शैतान के जलते हुए तीरों को बुझा सकता है Therefore, quench not my spirit. इस कारण मेरी आत्मा को ना बुझाओ इस कारण मेरी आत्मा को ना बुझाए grieve not my holy spirit
पवित्र आत्मा उदास ना करो, मैं पवित्र आत्मा को उदास ना करें। Again and again, my spirit says unto you, do not grieve my Holy Spirit. बार बार मेरा आत्मा कहता है कि मेरे पवित्र आत्मा उदास ना करो, मेरी जो पवित्र आत्मा उसे तुम उदास ना करो। Put away bitterness, evil speaking, malice, clamor and anger from among you. So apne vichon sare rol kop krodh kadwaat de durvachan nu dur karo, apne beech mein se sare parkop ko kop ko kadwaat ko jo hai isko dur kar de, and submit to the working of the Holy Spirit. Pavitra atma de kaam liye apne aap nu samarpit karo, pavitra atma ke pavitra kaam ke liye apne aap ko arpan kar de. The things that I have spoken to you, I will accomplish it. Till then I will never leave you nor forsake you. Jo kuch main tuhanu keh jab tak main apne us kaam nu pura na kar la, main tuhanu kade nahi chhad कदे नहीं त्यागूंगा। जो कुछ मैंने तुमसे कहा है, जब तक मैं उस काम को तुम्हारे जीवन में पूरा ना कर लूं, तब तक मैं नहीं छोड़ूंगा। Do not doubt the things that I have spoken. इस करके जो कुछ मैं तुम्हें कह है उसने तुच्छ ना जानो, इस करके जो मैंने आपसे कहा है उसे तुच्छ ना जाने। But as Abraham gave glory unto me, give glory unto me till you see the things coming to pass. Par tusi mainu jo tuhanu mainu mahima deni chahidi hai, us mahima nu dio jab tak tusi usnu dekh nahi lande. Aur jo mahima aapne mujhe deni hai, usko us mahima ko aap mujhe de jab tak aap mujhe dekh na le. Do not be weak in your faith. Apne nishcha de vich kamzor na hovo, apne vishwas mein nirbal na bane. Do not stagger at my promise. Apne waste vaidyan to tille na pao, aur jo mere pratigyon ko na bhulo. But be strong, giving glory unto my name. Dread ho ke mere naam di mahima karo, mere naam ki mahima kare. I as the lion of the tribe of Judah will roar out of Zion for you. Main Yehuda gotar da sher tuhadi khatir Sion de vichon garjanga. Main Yehuda gotar ka शेर जो सियोन में से आपके लिए ललकारता हूं। शराबा कथुरी बिकथुरी बिकथुरी बिकथुरा, therefore be strong in the Lord and in the power of his might. इस करके प्रभु विच होते उसकी शक्ति दे प्रभाव विच तकड़िया हो, इस करके प्रभु में और उसके शक्ति के प्रभाव में आप बलवंत हो जाएं। For sure the gates of hell shall not prevail against my church. आते कोई भी अदलो की शक्ति मेरे पाताल मेरे कलीसिया के ऊपर प्रबल ना पाएगी। अदलो की जो सामर्थ्य है, अदलो की शक्ति जो कलीसिया के ऊपर प्रबल ना होगा। By my might you shall prevail, says the Spirit of the Lord. Meri samratha de dwara tusi jeevant hoge, is tarah prabhu da atma kende. Mere samad mein balwant hote jao, aisa prabhu ka atma kehta hai.
God who gave Jesus to die for us on the cross. आज रात प्रभु यीशु मसीह ने कलवरी क्रूस के ऊपर देख के उसे ध्यान करो. आज रात के समय प्रभु यीशु मसीह के स्लीप पर मरे हुए देखकर ध्यान करें. Now through Jesus who died and rose again, he can do anything for us. कौन प्रभु यीशु मसीह जड़ा कलवरी क्रूस के ऊपर मर गया थे जी उठा वो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते हैं. अभी जो प्रभु यीशु मसीह भी स्लीप के ऊपर मर गया और फिर जी उठा वो आपके लिए सब कुछ कर सकता है. If God could give Jesus for you to die on the cross because he loves you. क्योंकि परमेश्वर तुम्हारा प्यार करता है इसलिए उसने प्रभु यीशु मसीह ने कलवरी क्रूस दे नहीं दे दिया. क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने आपसे प्रेम करता है इसलिए अपने आप को उसने सलीब के ऊपर दे दिया. Now through Jesus who destroyed Satan, Jesus who is risen, who has all power in heaven and earth, he can do anything through Jesus for you. आते प्रभु यीशु मसीह जिसने शैतान नु नाश किया ते जेड़ा जी उठया जिसने आकाश ते धरती दे उते सारा इख्तियार है तो अड़ेरे कुछ भी कर सकदे. वो प्रभु यीशु मसीह जो जी उठया जिसको आकाश और पृथ्वी पर हर एक चीज का अधिकार है वो जी उठया यीशु को आपके लिए सब कुछ कर सकता है. If you believe and ask in Jesus name. जेकर तुसी विश्वास करके प्रभु यीशु मसीह दे नाम विच मंगोगे. अगर आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करके प्रभु यीशु मसीह के नाम If you believe in Jesus as your Lord, that He has all power in heaven and earth to do anything for you. जेकर तुसी ये विश्वास करोगे कि यीशु ही प्रभु है, वो उसने आकाश से धरती देते तो अडेले सारा इख्तियार है. अगर आप ये विश्वास करेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ही प्रभु है और जिसको आकाश और पृथ्वी पर अधिकार है वो आपके लिए सब कुछ करेगा. Put away any sin and iniquity from your life. अपने जीवन से हर एक पाप ते कुतर्म नु दूर करो. अपने जीवन में से पाप और अधर्म को दूर कर दे. And you ask him in Jesus name to do what you require him to do for you. आते उस तू तानु जो भी चाहिए उसे को मंगो वो तुम्हारे लिए सारा कुछ करेगा. जो कुछ भी आप यीशु के नाम में जो कुछ आप चाहते उसे मांगो वो आपके right लिए करेगा. Now his hand is outstretched for you. आते हुने ही उसने अपने लिए तुम्हारे लिए अपने हाथ फैलाए हुए हैं. अभी उसने अपने हाथों को आपके लिए फैलाया oh, हुआ है. Oh, the hand of God is outstretched in our midst. परमेश्वर के हाथ साड़ी दरमियान फैलाए हुए हैं. उसका बढ़ाया हुआ हाथ हमारे बीच में है. In Jesus name. प्रभु यीशु मसीह के नाम में. यीशु मसीह के नाम में. Ask and receive. मांगो ते पाओ. उससे मांगो और प्राप्त कर लो. And be filled with the Holy Spirit. अपने पवित्र आत्मा में भर जाओ. और पवित्र आत्मा में भर जाए. प्रभु यीशु मसीह के नाम में. यीशु मसीह के नाम में. Ask and receive. मांगो ते पाओ. उससे मांगो और प्राप्त कर लो. Speak in tongues. गैर जुबान बोलो. अन्य भाषा में बात करो. Receive it. प्राप्त करो. उसे प्राप्त कर ले. Speak in tongues and receive it. गैर जुबान बोल के उसे पाओ. अन्य भाषा बोलते हुए उसे प्राप्त कर ले.
मेरे लोगों सिरा कहता व्हेन आई योर किंग इज इन द मिड्स ऑफ यू देन फ्रॉम व्हिच थिंग यू आर फियरिंग मैं जो आपके बीच में हूँ सिरा कहता आई योर किंग इज इन द मिड्स ऑफ यू फ्रॉम व्हिच थिंग देन यू आर फियरिंग अगर मैं आपके बीच में हूँ आप किस बात से डर रहे हैं मैं तुम्हारे साथ में और तुम्हारे जो है हर एक प्रकार के युद्ध को लड़ूंगा और हर एक सेनाओं का यह सेना स्वर्ग की सेना आपके साथ है जैसे मैंने आज तक आपको चलाया जयवन चलाया आखिर तक मैं आपको जयवन चलाऊंगा ऐसे सेनाओं का यहोवा कहता है Yes, this evening the Lord is fighting all our battles. हाँ प्रभु सड़ियाँ सारियाँ लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं हाँ इस शाम के समय प्रभु हमारी सारी लड़ाइयों को युद्धों को लड़ रहा है This evening you can just trust in God to fight all your battles. आज शाम के समय तुहाड़ियां सारियां लड़ाइयां लड़न दे रही तुसी प्रभु दे उते भरोसा कर सकदे हो आज शाम के समय आपके सारे युद्धों को लड़ने के लिए आप प्रभु पर भरोसा कर सकते हो Whatever is coming against you, you take the shield of faith to quench the fiery darts of the enemy. जो कुछ भी तुहाडे विरोध विच आउंदा है तुसी सिर्फ विश्वास दी ढाल लो ताकि तुसी दुश्मन दे अगन बाणा नु बुझा सको जो कुछ भी आपके विरोध में आता है आप परमेश्वर जो विश्वास की जो ढाल है छिलम को ले और शैतान के जलते तीरों से बच सकोगे इट cannot prevail against you so take the shield of faith the promises of god ए तुहाडे उते फता नहीं पा सकदी इस करके विश्वास दी ढाल जो परमेश्वर दे वायदे अन लो आप जो शैतान है वो आपके ऊपर प्रबल नहीं हो सकता इस करके विश्वास के ढाल लेकर उसके प्रतिज्ञाओं पर विश्वास करें देन यू टेक द नेम ऑफ द लॉर्ड ऑफ होस्ट्स विल फाइट ऑल योर बैटल्स तब तुसी प्रभु दा नाम लो सेना दे यहोवा दा नाम लो जो तुहाडियां सारियां लड़ाइयां लड़ सकदे तब आप प्रभु यीशु मसीह का नाम ले और सेनाओं का यहोवा का नाम ले जो आपके सारे युद्धों को लड़ सकता है He fought all the battles of Israel. उसने इसराइल दी सारी लड़ाइयां लड़िया उसने इसराइलियों के सारे युद्धों को उसने लड़ा He gave them victory always. उसने उन्हें सदा फतह बख्शी और उसने उन्हें हमेशा जय दिया है Now he is going to give you the victory. वो तुहानू फतह देने जा रही है और अब वो आपको जय देने जा रहा है How will he give you the victory? तुसे किस तरह उस फतह पे विश्वास करोगे आप कैसे विश्वास आप कैसे जय प्राप्त करोगे
God says, now thanks be unto God who always causes us to triumph in Christ Jesus. ਅਤੇ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ ਜਿਸਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਤਿਹ ਦੇ ਕੇ ਚਲਾਈ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ ਜਿਸਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਮੇ ਜੈ ਦੇ ਕੇ ਚਲਾਇਆ ਹੈ. In Christ Jesus means through the anointing of the Holy Spirit. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਕਿ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੇ ਮਸਾ ਦੇ ਨਾਲ. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਕੇ ਉਸਕੇ ਵਿੱਚ ਮੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਨੇ ਕਾ ਅਰਥ ਹੈ ਕਿ ਉਸਕੇ ਜ਼ਰਾ ਹਮ ਜਹ ਪਾਤੇ ਹੈ. Amen. The fiery darts of the enemy cannot prevail. Take the promises of God. ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਅਗਨ ਬਾਨ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਬਲ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦੇ. ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਾਅਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲਓ. ਔਰ ਜੋ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਸ਼ਤਰੂ ਜੋ ਹੈ ਉਸਕੇ ਜਲਤੇ ਹੋਏ ਬਾਨ ਭਾਵ ਪਰ ਪ੍ਰਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ. ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੇ ਵਾਅਦੇ ਪਰ ਪੱਕੇ ਕਾ ਪਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੇ. Exalt the name of Jesus, the Lord of hosts, and we are going to go against the power of the enemy. Go against it. Whatever is coming against your life. ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦਾ ਨਾਮ ਜੋ ਸੈਨਾ ਦਾ ਯਹੋਵਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਤਰੂ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾਓ. ਇਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਜੋ ਸੈਨਾ ਦਾ ਯਹੋਵਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਆਪ ਆਗੇ ਬੜੇ. ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਤਰੂ ਆਪ ਪਰ ਬਲ ਨਾ ਹੋਗਾ. He will come down immediately to fight for you. ਤਾਂ ਤੁਰੰਤ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੜਨ ਲਈ ਥੱਲੇ ਉਤਰੇਗਾ. ਉਹ ਆਪਕੇ ਲਈ ਲੜਾਈ ਕਰਨ ਲਈ ਉਤਰੇਗਾ. When you say that Jesus, you are the Lord of hosts, fight my battles, Lord. ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਸੈਨਾ ਦੇ ਯਹੋਵਾ ਮੇਰੀ ਲੜਾਈ ਲੜ. ਜਬ ਆਪ ਐਸੇ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਹੇ ਯੀਸ਼ੂ ਸੈਨਾ ਦਾ ਯਹੋਵਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਯੁੱਧ ਕੋ ਲੜ. And you speak in tongues. ਅਤੇ ਫਿਰ ਗੈਰ ਜਵਾਨ ਬੋਲੋਗੇ ਤਾਂ. ਔਰ ਜਬ ਅਨਿਆ ਭਾਸ਼ਾ ਮੇ ਬਾਤ ਕਰੋਗੇ. Or rebuke the enemy in the name of Jesus. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਡਾਂਟ ਦਿਓ. ਜਬ ਸ਼ਤਰੂ ਕੇ ਜੋ ਯੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਕੇ ਨਾਮ ਤੇ ਸ਼ਤਰੂ ਕੋ ਡਾਂਟੇ. The Lord Jesus will fight for you. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੜੇਗਾ. ਤਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਆਪਕੇ ਲਈ ਯੁੱਧ ਕਰੇਗਾ. Speak in tongues till you get the victory. ਅਤੇ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਫਤਿਹ ਨਾ ਪਾ ਲਓ ਗੈਰ ਜਵਾਨ ਬੋਲਦੇ ਰਹੋ. ਔਰ ਜਬ ਤੱਕ ਆਪ ਜੈ ਕੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈ ਅਨੇ ਭਾਸ਼ਾ ਬੋਲਦੇ ਰਹੋ. Exalt Jesus is the Lord of hosts. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਸੈਨਾ ਦਾ ਯਹੋਵਾ ਕਹਿ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਕਰੋ. ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਸੈਨਾ ਦਾ ਯਹੋਵਾ ਕਹਿ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਕਰੋ. He is coming down right now. ਉਹ ਹੁਣੇ ਥੱਲੇ ਉਤਰ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ. ਉਹ ਅਭੀ ਆਪ ਕੇ ਵਿੱਚ ਆਏਗਾ. Speak in tongues. ਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਬੋਲੋ. ਅਨੇ ਭਾਸ਼ਾ ਮੇ ਬਾਤ ਕਰੇ. Rebuke the enemy in the name of Jesus. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਡਾਂਟ ਦਿਓ. ਪ੍ਰਭੂ ਯੀਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਸ਼ਤਰੂ ਕੋ ਡਾਂਟ ਦੇ. Speak in tongues. ਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਬੋਲੋ. ਅਨੇ ਭਾਸ਼ਾ ਮੇ ਬਾਤ ਕਰੇ. Don't stop the anointing. ਮਸਾ ਨੂੰ ਨਾ ਰੋਕੋ. ਆਪ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖੇ. Amen.
Yes, the Lord has fought your battles. हाँ प्रभु ने तुम्हारी लड़ाई नू लड़े हैं. हाँ प्रभु ने आपके युद्धों को लड़ा है. How do you know that? तुसी ये किस तरह जानते हो? हम कैसे ये जान सकते हैं? Because you exalted Jesus, the Lord of hosts, He came down in the midst of your praise. क्योंकि तुसी प्रभु यीशु मसीह नू सेना दा यहोवा के उसे नाम नू ऊंचा किया, वो थोड़े विचकार उतर के आया है. क्योंकि आपने प्रभु यीशु मसीह को सेनाओं का यहोवा करके ऊंचा किया है, इस करके वो आपके बीच में आया है. Because you rebuked the enemy in the name of Jesus, He says, if you ask anything in my name, I will do it. He has done it for you. क्योंकि तुसी प्रभु यीशु मसीह दे नाम विच शैतान नु डांटे अते प्रभु कहंदा जो कुछ तुसी मेरे नाम दे विच मंगोगे ओ मैं तुहानू देवांगा. क्योंकि आपने प्रभु यीशु मसीह के नाम में शैतान को डांटा है, इस करके वो कहता है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे मैं तुम्हारे लिए करूंगा. And because he says he casts out spirit by the spirit of God, when he got filled with the Holy Spirit, he destroyed the enemy's power. क्योंकि उसने अपने आत्मा दे द्वारा सारीयां दुष्ट आत्मावां नु कढ़िया, इस करके जब तुसी पवित्र आत्मा दे विच परे तां उसने तुहाडे दुश्मन नु नाश कर दिता. क्योंकि उसने अपनी आत्मा के द्वारा शैतान के उसने सारे आत्मा दुष्ट आत्मा को निकाल दिया है, इसी और आपको अपने शत्रुओं पर जय दिया है. Let's give him the glory and praise Jesus. आओ प्रभु यीशु मसीह के नाम नु प्रभु उस नाम नु महिमा देंदे होए सेनाओं दे यहोवा दे नाम नु महिमा देंदे होए उसकी तारीफ करांगे. हम प्रभु यीशु मसीह जो सेनाओं का यहोवा उसके नाम को महिमा देते हैं उसकी तारीफ करेंगे. Praise thee, O God. Hallelujah. Praise thee. Praise thee. Praise the Lord. Praise thee, O Lord of hosts. Amen. Now, we are going to pray for a prayer point where we are all facing that battle together. आते हुण असि कुछ प्रार्थना दे विषय जिन्हां दे लिए प्रार्थना करेंगे. असि एक युद्ध दा सारे सामना कर रहे हैं. हम लोग जो है सब एक एक विषय के लिए प्रार्थना करेंगे. एक ऐसे समस्या जिसका सामना हम सब लोग कर रहे हैं. Do you know these hindrances to gather together and all these kind of hindrances? Satan is trying to bring all these hindrances. आते असि जानते हैं कि साडे सब दे इकट्ठे होण दे विरुद्ध कई प्रकार दी रुकावटां हन. ये सारीयां रुकावटां शैतान लेके आंदे है. हम सब का इकट्ठे यहां पर है परमेश्वर सारे शैतान ये कई प्रकार के रुकावटें लेके आता है. शैतान ही ये सारी रुकावटें लेकर आया है. But the Lord Jesus, the word of God said that Jesus has already fully disarmed Satan and all his principalities and powers. आते प्रभु यीशु मसीह ते उस दा वचन कहंदा है कि प्रभु यीशु मसीह ने शैतान दियां सारियां उस दियां हुकूमतां नु अंधकार दे महाराजियां नु ते उस दियां शक्तियां नु हरा दित्ता है. परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने शैतान और उसके सारे अधिकारियों को जो है पहले उसे नाश कर दिया है. He put them to open shame by defeating them through his death on the cross. उसने अपनी कलवरी क्रूस ते उत्ते मौत दे द्वारा उन्हां दा खुलम खुलत तमाशा बनाया, उन्हां नु हरा दित्ता है. उसने कलवरी स्लीव के द्वारा जो है उसका खुलम खुलम तमाशा बनाया. He took total victory over Satan, over his principalities and powers, over all demons. Through his death, he destroyed them. आते उसने शैतान दे उते उसदियां हुकूमतां इख्तियारां आते सारियां शक्तियां दे उते कलवरी क्रूस दे उते अपनी मौत दे द्वारा उन्हां सबना नु हरा दित्ता. उन्हां दे उते पूर्ण फतह पाई है. प्रभु यीशु मसीह ने सलीब के द्वारा सलीब की मृत्यु के द्वारा सारे शैतान की शक्तियों के ऊपर अधिकार के ऊपर जो है उनका पूरी तरह उन्हें नाश कर दिया है. When you confess Jesus has destroyed Satan and his principalities and powers and all these demons, they will remain destroyed. आते तुसी प्रभु यीशु मसीह दे नाम दे विच इस गल दा दावा करो कि उसने सारियां शैतान दियां शक्तियां नु उसते सारे इख्तियारां नु सारियां समर्थियां उस दियां सारी समर्थियां नु पूरी तरह नाश कर दित्ता है ता ओ सारा कुछ नाश हो जाएगा. और जब हम लोग जो है पूरी हमें इकरार करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने सलीब के ऊपर शैतान को उसके सारे अधिकार को उसके सारे सामर्थ को नाश कर दिया है तो इसके सारी शक्तियां पूरी तरह नाश हो जाएंगी. He crushed the head of Satan and all these evil spirits on the cross of Calvary through his death. उसने कलवरी क्रूस के उत्ते अपनी मौत दे द्वारा शैतान दे सिर नु कुचल दिता ते उस दियां सारियां शक्तियां ते इख्तियारां नु कुचल दिता. उसने प्रभु यीशु मसीह ने कल सलीब के द्वारा सलीब के ऊपर जो है शैतान को पूरी तरह कुचल दिया है, उसके सारे सामर्थ को उसने कुचल दिया है. The head is crushed. No more wisdom, no more power, no more authority to do such things against God's people. आते हुण उसने सिर नु कुचल दिता है, इस करके उसकी हुण कोई समर्था नहीं, कोई इख्तियार नहीं, कोई हुकूमत नहीं, कोई शक्ति परमेश्वर दे लोकां दे विरुद्ध काम नहीं कर सकती.
शैतान का सिर कुचलने के द्वारा अभी उसको कोई भी सामर्थ्य नहीं है, कोई शक्ति नहीं है, कोई अधिकार नहीं है कि वो परमेश्वर के लोगों के विरुद्ध में काम करे. And that victory was sealed or established when he arose from the dead by the mighty power of God forever. Satan and all his principalities, powers and all demons forever are crushed under the feet of Jesus. जब प्रभु यीशु मसीह मुर्दियां दे विचो परमेश्वर दी वड्डी समर्था दे नाल जी उठिया ता उस दी उस फता दे उत्ते मोर लगा दीती गई. प्रभु यीशु मसीह ने शैतान दे सिर नु कुचलिया, उसकी सारीयां हुकूमतां इख्तियारां ते शक्तियां नु पूरी तरह नाश कर दित्ता. जब प्रभु यीशु मसीह पवित्र आत्मा के सम्मत के द्वारा जी उठे तब उसने शैतान के सारे अधिकार को, सारे सम्मत को पूरी तरह कुचल दिया. Jesus is the Lord of the heavenly army. This is the Lord of hosts. प्रभु यीशु मसीह स्वर्ग सेना दा यहोवा परमेश्वर है. प्रभु यीशु मसीह सेनाओं का यहोवा है. Right now we are going to claim Jesus the Lord of hosts. We are going to claim that Jesus destroyed Satan and all his principalities and powers. He fully disarmed them and destroyed them at Calvary, crushing their head. हुणे असीं दावा करांगे कि प्रभु यीशु मसीह सेना दा यहोवा परमेश्वर है. उसने शैतान दे सिर नूं कलवरी क्रूस दे उत्ते नाश कर दित्ता है, कुचल दित्ता है. उसदियां सारियां शक्तियां, हुकूमतां, इख्तियारां नूं पूरी तरह नाश कर दित्ता है. उसदी फतह दा दावा करांगे. इस करके आओ अभी हम इकरार करेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ही सेनाओं का यहोवा है, जिसने सलीब के ऊपर शैतान और उसके सारे अधिकारियों को, सारे हुकूमतों को, सारे सामर्थ को उसने पूरी तरह का नाश कर दिया, कुचल दिया है. Bind and rebuke all these kind of hindrances that it may remove and never come back again. इस कार के उस सारी चीज़ें जो सड़े विरोध भी चंदियाँ ना पूरी तरह खत्म हो जान गया ते दुबारा कदे सड़े विरोध भी नहीं आन गया. ऐसा करने से जो हमारे विरोध में जो भी शक्ति आती है वो पूरी तरह नाश हो जाएगी और फिर दुबारा कभी नहीं आएगी. And just like Jesus arose by the mighty power of God and forever Satan is crushed under his feet, when you get filled in the Spirit, the God of peace is going to bruise Satan and all these wicked spirits under your feet right now. आते जात प्रभु यीशु मसीह ने शैतान दा सिर कलवरी क्रूस ते उते कुचल दिता आते ओ मुर्दियां दे विचो परमेश्वर दी वड्डी समर्था दे नाल जी उठिया ता ओ सदा दे लई ओना सारीयां शक्तियां नु उसने नाश कर दित्ता. जब प्रभु यीशु मसीह जो है मर के जब ओ प्रभु की बहुत बड़ी सामर्थ के साथ जी उठा, उसने शैतान के सिर को कुचल दिया है. हालेलुया. नाउ लेट अस ऑल क्लेम दैट. आओ सी सारे हुन उसका दावा करें. Oh, हम सब लोग अभी उसी का धावा करेंगे. You tell Satan, Jesus has fully disarmed you, your principalities and powers and all the demons, and put you to open shame and defeated you, destroyed you through his death. तुसी शैतान को के हे शैतान, प्रभु यीशु मसीह ने तेनु पूरी तरह निहत्था कर दिता है, तेरियां सारियां शक्तियां, हुकूमतां, इख्तियारां ते तेरे सारे प्रबंध नु पूरी तरह नाश कर दिता है, हुण तेरे कोल कोई शक्ति नहीं है. हम अपने शैतान से कहेंगे कि हे शैतान, प्रभु यीशु मसीह ने सलीब के ऊपर तेरे सिर को कुचल दिया है, तेरे लिए तेरे पास अभी कोई सम्मत नहीं है, शक्ति नहीं है, कोई अधिकार नहीं है. Say, Jesus crushed your head through his death. हे शैतान, प्रभु यीशु मसीह ने अपनी मौत के द्वारा तेरे सिर को कुचल दिते हैं. हे शैतान, प्रभु यीशु मसीह ने अपनी मृत्यु के द्वारा तेरे सिर को कुचल दिया है. And then speak in tongues and get filled in the spirit. फिर गैर जवान बोल के आत्मा में भर, और उसके बाद अब अन्य भाषा बोलते हुए आत्मा में भरे. Now the God of peace will bruise that Satan under your feet. आते हुणे ही शांति दाता परमेश्वर शैतान को चप दे तुम्हारे पैरों हेठ मिदेगा. अभी शांति दाता परमेश्वर शैतान को आपके पैरों के नीचे कुचल देगा. And rebuke the spirit. It will no more hinder the meeting. Satan, put you and all your principalities and powers, put you to open shame, defeated you, triumphed over you in the cross, through his death and resurrection. He destroyed you, Satan, and all your principalities, powers, in the name of Jesus.
Satan, his head is crushed. Jesus destroyed him. Now, through the anointing, the God of peace is going to bruise him under our feet. आते होना सी कहेंगे कि हे शैतान प्रभु यीशु मसीह ने तेरे सिर नो पूरी तरह किचल दिया उसने तेरे उते फतह पाई है आते शांति दाता परमेश्वर जा तुसी हुन मसा विच परोंगे ताऊ शैतान नु चाप दे तोड़े पैरां हेठ मिटेगा अभी हम शैतान से कह रहे हैं कि शैतान ने था प्रभु यीशु मसीह ने सलीब पर तेरे सिर को कुचल दिया है जब हम आत्मा में भर के बोलेंगे तो वो आप शांति दाता परमेश्वर शैतान का सिर को कुचलेगा जीसस सेड प्रभु यीशु मसीह ने क्या प्रभु यीशु मसीह ने कहा है ऑल Power is given to me in heaven and earth. I am Lord. आकाश ते धरती दा सारा इख्तियार मेनू दिता गया मैं प्रभु हां आकाश और धरती का सारा अधिकार मुझे दिया गया मैं प्रभु हूं I am giving you power. मैं तनु इख्तियार देंदा हां मैं आपको समर्थ अधिकार देता हूं To tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy and nothing shall by any means hurt you. सप्पां ते ठुइयां नु अपने पैरां दे हेठ मिदण दे लई अते शैतान दी शक्ति किसे तरह कोई नुकसान नहीं करेगी सांप और बिच्छू के ऊपर मैं आपको मारने का अधिकार देता हूँ कोई भी शैतान की शक्ति आप पर प्रबल नहीं हो सकती when you get filled in the spirit now, जब हुन तुसी आत्मा विच भरोगे जब आप आत्मा में भरते हो he will be crushed under your feet he cannot do anything against you against us anymore उसने तुम्हारे पैरों हेठ कुचल देगा इस तो बाद तुम्हारे विरोध विच कुछ नहीं कर सकेगा उसको जो है आपके पैरों के नीचे कुचल देगा आपके विरोध में उसके कुछ नहीं कर सकेगा गैर जुबान बोलो आत्मा में भर जाओ आत्मा में भर जाए You have got the victory. You have got the victory. तुसे फतह पा ली है आपने जय पा लिया है We have got the victory. आते इस फतह दे हेठ रहना इस फतह दे विच रहना और इसी जय में रहना How do you know that? तुसे ये किस तरह जानते हो आप ये कैसे जान सकते हो Because when you got filled in the spirit, the God of peace bruised Satan under your feet. And that fullness of the anointing has given you that peace in your heart now. ਜਾ ਤੁਸੀਂ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰੇ ਹੋ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਹੇਠ ਕੁਚਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਮਸਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਈ ਹੈ ਜਦ ਆਪ ਆਤਮਾ ਵਿੱਚ ਭਰੇ ਤਾਂ ਸ਼ੈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੋ ਆਪਕੇ ਪੈਰੋਂ ਕੇ ਨੀਚੇ ਕੁਚਲ ਦਿਆ ਹੈ ਜਦ ਆਪ ਆਤਮਾ ਵਿੱਚ ਭਰੇ ਤਾਂ ਆਪਕੇ ਹਿਰਦੇ ਮੇਂ ਇੱਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆਈ ਹੈ ਸ਼ਲ ਵੀ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਗੋ ਆਓ ਸਾਰੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸਕੇ ਲਈ ਹਮ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ Jesus, the Lord of hosts, we praise you, we thank you, we glorify your name. Hallelujah! Praise you, Lord. Amen. Committing the rest of this service in the hands of God. परमेश्वर के हाथों में इस आराधना को समर्पित करते हुए परमेश्वर बाकी इबादत को परमेश्वर के हाथों में अर्पण करते हुए From his throne, he's going to give us his counsel to continue to lead us on to victory. Shall we praise God? वोनो लगातार सानू फतह दे विच चलाने लिए अपनी सलाह देन जा रहा है इसलिए तारीफ करांगे जय में चलाने के लिए वो अपनी सलाह को हमारे बीच में प्रकट करने जा रहा है इसलिए परमेश्वर की तारीफ करेंगे Praise your God! Praise your God! Amen. Let us pray. आओ प्रार्थना करांगे.
स्वर्गीय पिता परमेश्वर तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु मसीह तेरी महान दया से और तेरे प्यार से परमेश्वर इस मेलन में खुदावंद अपने लोगों को तुलाया गुजरे खुदावंद सम्मेलन के दो दिन खुदावंद तेरे शक्ति के द्वारा तेरी सामर्थ के द्वारा प्रभु यीशु मसीह तुम्हारे बीच में तूने अद्भुत काम किए बोझ उठा के चलाया परमेश्वर तेरा धन्यवाद करते हैं आज वे खुदावंद तेरे महान प्यार के लिए तेरा शुक्र करते हैं जिससे परमेश्वर इस नगर के लोगों को हमें और अपने लोगों को तूने प्रेम करके जालू परमेश्वर सम्मेलन के सारी खुदावंद रुकावटें दूर करके सारी समस्याएं तूने हल करके तो और वे प्रभु यीशु मसीह तूने खुदावंद इस सम्मेलन को चलाने के लिए प्रभु जी खुदावंद तूने मदद किया और प्रभु इस जो सम्मेलन के लिए तेरी बड़ी योजना है उसको खुदावंद गुजरे दिनों में अब तक खुदावंद अपने लोगों के बीच में जो तेरे समूह में आते रहे प्रकट करते रहा तेरा धन्यवाद करते दयालु परमेश्वर आज भी प्रभु यीशु मसीह तीसरे दिन में सुबह से लेकर अब तक खुदावंद सारे आराधनाओं का मीटिंगों का खुदावंद सभाओं का तूने बोझ उठाया आशीष किया तेरा धन्यवाद करते दयालु परमेश्वर अभी भी खुदावंद हमारे बीच में तो आसमान की शक्ति के साथ आसमान की आशीषों के समेत तो हमारे बीच में आया और चलते फिरते रहा अब तक खुदावंद दयालु परमेश्वर आराधना के हर एक हिस्से को आत्मा की अगुवाई के द्वारा चलाकर तूने बड़ी आशीष किया तेरा धन्यवाद करते दयालु परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह और वे खुदावंद तेरी दया के द्वारा जितने लोग वे खुदावंद तेरे समूह में इकट्ठे हुए हैं प्रभु यीशु मसीह अब तक खुदावंद शांति का परमेश्वर तुम्हारे बीच में होकर अपने लोगों के साथ व्यवहार करते रहा तेरा धन्यवाद करते दयालु परमेश्वर तेरे लोगों के विरोध इस सेवा के विरोध तेरे लोगों के कामों के विरोध में काम करने वाली सारी शक्तियों को प्रभु यीशु मसीह तूने अपने लोगों के पैरों के तले कुचल दिया अब तक खुदावंद तूने अपने जय के साथ चलाया तेरा धन्यवाद करते हैं दयालु परमेश्वर और वे खुदावंद गीतों की सेवा को तूने आशीष अभिषेक करके मजा करके दिया परमेश्वर उसके द्वारा तेरे लोग आत्मा में मगन होने के लिए तूने मदद किया तेरा धन्यवाद करते अभिषेक के द्वारा आत्मा के द्वारा कई प्रकार के बंधनों से खुदावंद आजादी पाने के लिए छुटकारा पाने के लिए अपने लोगों की तूने सहायता किया उसके लिए तेरा धन्यवाद करते दयालु परमेश्वर और वे खुदावंद आत्मा की भरपूरी अपने लोगों को दिया और वे प्रभु यीशु मसीह तुझसे प्रार्थना करते हैं बाकी से का भी तो बोझ उठाना हमारे बीच में साक्षी देने वाले लोगों को वे खुदावंद तेरी महिमा के लिए खड़ा करके खुदावंद तूने उनके जीवन में की भलाइयों को पेश करने के लिए अपने लोगों को अनुग्रह देने के लिए प्रार्थना करते हैं दयालु परमेश्वर और वे प्रभु यीशु मसीह हमारे आगुओं को वे अब तक खुदावंद हमारे लिए अपने लोगों के लिए प्रभु यीशु मसीह तेरे अनुग्रह के द्वारा अगुवाई के साथ परमेश्वर तूने तेरी सामर्थ के द्वारा इस्तेमाल किया उसके लिए तेरा धन्यवाद करते हैं और वे खुदावंद वचन पेश करने वाले अपने दास को भी तेरी बड़ी शक्ति के साथ इस्तेमाल करने के लिए प्रार्थना करते हैं दयालु परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह दास के द्वारा मुँह से निकलने वाला वचन जो है ताया आत्मा से आग से ताया हुआ वचन होना चाहिए दयालु परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह हर एक हृदय को छूने वाला वचन होकर बदलने के लिए प्रार्थना करते हैं दयालु परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह तेरे वचनों के लिए तेरी सलाह के लिए लोगों का हृदय खुल जाए दयालु परमेश्वर आज भी बहुत सारे लोगों को सच्चाई को जानने के लिए मानने के लिए अपने पापों का इकरार करके बपतिस्मा लेने के लिए तूने मदद के तेरा शुक्र करते दयालु परमेश्वर और वे बाकी से का भी तू वो जो था तेरी सामने तुम्हारे बीच में आखिर तक कैसे काम करते रहने के लिए प्रार्थना करते सम्मेलन का मकसद तेरे लोगों के जीवन में पूरा करके बहुत सारे लोगों को परमेश्वर तेरे स्वर्ग राज्य के लिए उनके लिए यरूशलेम के लिए बहुत सारे लोगों को अलग करने के लिए प्रार्थना करते हैं दयालु परमेश्वर तेरी हजूरी हमारे बीच में बनी रहे तेरे नाम की महिमा हो प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं आमीन हल्लेलुया